मैंने तो उम्मीद छोड़ दी थी कि सही होगा, लेकिन अब अंतर है बहुत ज़्यादा। हाँ काफ़ी ठीक। हाल ढीली गड्ढे ढीली ढीला ढीला लूज, सांस लो, छोड़ो, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लो, छोड़ो, फिर से छोड़ो, फिर से छोड़ो, फिर से आउट, फिर से आउट, सांस लो, छोड़ो, सांस लेंगे, छोड़ो, लूज, ढीला, लूज, बैठेंगे, दोनों हाथ हिलाओ, सांस लो, ढीला, फिर ये वाला, तो उस टाइम क्या क्या दिक्कत हो रही सर्वाइकल पेन था बहुत ज़्यादा, और मतलब कि एक वीकनेस सी आ रही थी, मतलब एक तरह से जैसा हाथ में वीकनेस सी आना, लिखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम, मतलब एक तरह तो से। लिखा नहीं जाता, हाँ, हैंड राइटिंग और पेन इतना बुरा होता था बहुत बुरी तरह। अच्छा, कितने टाइम से प्रॉब्लम थी? ये लगभग अब से 5 साल से थी प्रॉब्लम। 5 साल से दिखने लगी ज़्यादा। ठीक है, डॉक्टर क्या सजेस्ट कर रहे थे? सजेस्ट किया, जब कितनों को भी दिखाया MRI वगैरह, जब सन 2017 में कराया तो सबने एम्स में भेजा, मतलब ठीक है, एम्स में, मतलब एम्स में दिखाओ, एक तरह से सर्जरी करके वो सही कर सकते हैं। सर्जरी के लिए बोला गया था। हाँ, अच्छा, अब जो हमने आपका ट्रीटमेंट किया है अब तो अंतर आ रहा कैसी है, है तबीयत? ठीक सा हो रहा, मतलब हैंड राइटिंग ठीक हाँ, है? हैंड राइटिंग ठीक है, मतलब सुधार है अब। ठीक है, हमें चक्कर आते थे, सर में दर्द होता था। हाँ, सर में दर्द होता था, बहुत ठीक सारी है। प्रॉब्लम थी हमें। अच्छा, जो देख रहे हैं उनके लिए क्या मैसेज देना चाहूँगा?
उनके लिए मैसेज बस यही है कि बस बहुत सुधार है, मतलब पहले से इतना सुधार है, मतलब एक तरह से मैंने तो उम्मीद छोड़ दी थी कि सही होगा, लेकिन अब अंतर है बहुत ज़्यादा। काफ़ी ठीक। हाँ काफ़ी ठीक।